आगामी बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर महागठबंधन की तैयारी जोर शोर से चल रही है। दरअसल आगामी चुनाव को देखते हुए राष्ट्रीय जनता दल के महिला प्रकोष्ठ के द्वारा पार्टी का विस्तार किया जा रहा है। नरकटिया विधानसभा क्षेत्र के बंजरिया में राजद महिला प्रखंड अध्यक्ष मीना देवी आगामी चुनाव को देखते हुए प्रखंड क्षेत्र के सिसवा पूर्वी एवं रोहनिया पंचायत के पंचायत अध्यक्ष पदों पर महिलाओं का मनोनयन करते हुए पत्र जारी किया है। वहीं मौके पर मौजूद नव मनोनीत पंचायत अध्यक्ष को फूल माला पहनाकर मिठाई खिलाकर बंजरिया प्रखंड अध्यक्ष मीना देवी के द्वारा स्वागत किया गया। नव मनोनीत पंचायत अध्यक्ष मौके पर उन्होंने बताया कि घर घर पहुंचकर तेजस्वी यादव की माई बहन मान योजना के बारे में महिलाओं को समझाना है। तेजस्वी यादव ही बिहार का भला कर सकते हैं। नरकटिया विधानसभा से डॉक्टर शमीम अहमद को जिताना है और तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाना है। रोहिणिया के अध्यक्ष पंचायत अध्यक्ष। आ घरे घरे महिला लोग के समझावे के बा आ वोट सलीम के कह के जितावे के बा पूरा समय। विधायक फेर से बना देवे के बा। बन गनी के के काम करे के बा बोली। हम लोग घर घर विधायक महिला लोग के समझाए के बा, घर घर से समझाए के बा, डॉक्टर सलीम भैया कर जिताए के बा। केकरा के बनैनी है आज बताई। बालकेश्वरी देवी के रोहिणिया पंचायत अध्यक्ष बनाए हैं। और पार्टी के मजबूती के लिए महिला सेल का पंचायत अध्यक्ष ही अभी से। बोली इनका के ये पूनम देवी सिसवा पूर्वी पंचायत का पंचायत अध्यक्ष महिला सेल का इनका का पंचायत अध्यक्ष बनाए हैं। विधायक समीर मोहम्मद का निर्देश से काम करेगी। किसको किसको जितना डॉक्टर समीर मोहम्मद को। डॉक्टर सलीम जिताए। हाँ, डॉक्टर समीर मोहम्मद को जिताएंगे। रोहिणिया पंचायत और पूर्व सिसवा पूर्वी पंचायत बहुत कर्मठ महिला जो पटना से लेके जितना प्रोग्राम होता है 100 गो 200 जितना महिला को बोल दीजिए गाड़ी दे दीजिए बे बे पैसा के बे खर्चे के लोग जाता है। वो लोग का ज्वाइनिंग हुआ है। सिसवा पूर्वी के पंचायत अध्यक्ष पूनम देवी और रोहिणिया पंचायत के बलकेशी देवी। हम लोग दिन रात हम लोग चाह रहे हैं कि मतलब कितना लोग जन सुराज के हर पार्टी के लोग मिलना चाह रहा है कि हम लोग काम है मिला ना, पार्टी को मजबूत करना, तेजस्वी जी का सरकार बनाना, विधायक को विधायक जी को विधायक बनाना, मंत्री बनाना।